बहुत दिन तले सोनपुर नामक एक सुंदर गाँ थी। गाँ मुंडे गोटे बहुत बड़ नदी थी। से नदी पा के सुखुन जहाँफल गाँवर प्रत्येक लोक से नदी पा उपर निर्भर थे। थे गोटे भूत से ही रास्त जाऊला बहुत शोष होता। से नदी भितर को जा पा पीला। ए नदी मोर शोष मेटेला जगटी देखा एत खराब भी नुह आज मुठार रही। ठीक से ही समय जड़े स्त्रीलोक सेठाक पा ने आसला। पा पीऊ से भूत को देख से खूब डरीगला आूत भूत कही चित्कार कर सेठार दौड़ी चलीगला। एसबू से भूत को भारी मजा लगला। से जोर जोर हसला। लोक मान को डरले मत बहुत खुशी लगे। मुठार जीवनी ये रही। ए नदी को आसुवा लोक मान को मु खूब डरबी आ मजा नेबी। एमती कही भूत गोटे गच्छ उपरक जा बसला। से स्त्री लोकटी चित्कार करी गाँ भर को चलीगला। तार पटी शुणी किसी गाँ लोके घर बाहर को चली आसिले। आरे कौन हैला एते जोरी पाटी कौन भाई करुच। एमती से स्त्री लोकटी से मानक सब घटना जनला। आरे दीपहर बेल को से नदी को कहीं जातेनि ए खरापाई तते सेमती लगी। एमती कही समस्ते निज निज घर को चलीगले। कहीं भी से स्त्री लोकटीर कथा उपरे विश्वास कले। संध्यारे चारोटी स्त्री लोक माठिया धरी से नदी को पानी आने को गले। भूत से मानक गच्छ उपर देखुला। आस आस नदी पाख को आस आज मुम मान को खूब डरेबी। एमती कही भूत खुशी से मानक अपेक्षा कला। जेतेबेले से स्त्री लोक मैंने माठियारे पानी भर्ती करुले भूत चुप चुप नदी भितर को जाई तार बड़ मुंड को बाहर को आनिला आ भयंकर हस हसिला। से स्त्री लोक मैंने तांका सामनारे एते भयंकर भूत को देखी चमकी पड़िले आउ जोरे चित्कार करी नदी रु बाहर को चली आसिले। हठात से भूत तांका सामनारे आसी छिड़ा हेगला। तम मानकर तो बहुत साहस मो नदी रु पानी नेबा को आसुच। आज ठारु जदि केही भी ए नदी रु पानी नेबा को आसीबो मु ताको जम्मारु छाड़िबिनी। एमिति कही भूत सेठारु गायब हेगला। भूतर धमक शुणी स्त्री लोक मैंने भयरे थरवा को लगिले आउ दौड़िकी गाँ भर को चलीगले। से मानकर पाटी शुणी सबु गाँ लोके घर बाहर को चली आसिले। से चारिज नदी में घटी सबु घटना कहले। ताने से स्त्री लोकटी सत कहला सतरी कौन से नदी में भूत अच्छी। चलो समस्ते थे से नदी पाखक जावा जदि समस्त कथा सत ताहले आउ केही भी से नदी पाखक जावा ना। एमती चिंता करी समस्ते नदी पाखक गले। सेतेबेले से भूतटी नदी पाख गछरे दोली खेलुतिला। गोटे भूत को एमती नदी पाखरे दोली खेलुतिबा देखि गाँ लोके भयरे थरिबा को लगिले। अरे एठी तो सतरी गोटे भूत अच्छी चलो चलो शीघ्र एठारु पळाओ आउ एठाकु पानी नेबा पई आसिबानी। एमती समस्ते गाँ को फेरी आसिले। से दिन ठारु आउ केही भी नदी को पानी आने पई गले नाही। गाँ लोक को पानी आने पई बहु दूर दूर को जीवा को पड़ुतिला। एते कष्ट हेला परे मध्य से माने भूत भयरे से नदी पाख को गले नाही। एमती किछि दिन बीतीगला। सेपटे लोक मान को न आसीबा देखि नदीर मन दुख हेगला। सबुदिन केही ना केही ए नदी को पानी नेबा पई आसुथिले। हेले एबे आउ केही भी नदी को पानी नेबा पई आसुनाहंती। एमिती सुणी भूत हसिला आउ कहिला हा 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 ए नदी को आउ केही भी आसीबेनी ए नदी रे पानी केवल मु पीबी। तमे भी तो ए नदी रे पानी पी सोस मेंटौच। ए नदी केवल जणकर नुह एहा समस्तंकर समस्त एठारु पानी पी पारिबे। दया करी आउ काहा को भी डराओनी। चुप कर नदी एबे तुमर गोलाम लोक मान को डरेले मते बहुत खुशी मिले मु एठा को काहा को भी आसीबा को देबिनी। नदी आउ भूतर कथा
ରାସ୍ତାରେ ଯାଉଥିବା ଜଣେ ସାଧୁ ଶୁଣିଲେ। ଆରେ ଏ ଭୂତ, ନିଜ ଖୁସି ପାଇଁ ତୁ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ବହୁତ କଷ୍ଟ ଦେଉଛୁ, ପାଣି ନ ମିଳିବାରୁ ସେମାନେ କେତେ ଅସୁବିଧାରେ ଅଛନ୍ତି। ହା, ସେମାନଙ୍କର ଅସୁବିଧାରେ ମୋର କିଛି ଯାଏ ଆସେ ନାହିଁ, ମୋତେ କେବଳ ମୋର ଖୁସି ଦରକାର, ମୁଁ ମୋ ଖୁସି ପାଇଁ କିଛି ବି କରିପାରିବି, ମୋତେ ଏସବୁ କହିବାକୁ ତୁ କିଏ, ଯା ଚାଲିଯା ଏଠୁ, ମୁଁ କାହାକୁ ବି ଡରେନି। ଆରେ ଭୂତ, ଏ ନଦୀର ଦୁଃଖକୁ ଦେଖିକି ବି ତୁ ସୁଧୁରିଲୁନି, ଏବେ ତୋ ସହ କଥା ହେଇ କିଛି ଲାଭ ନାହିଁ, ତତେ ତ ଭୁଲର ଦଣ୍ଡ ନିଶ୍ଚୟ ମିଳିବ। ଏମିତି କହି ସାଧୁ ତାଙ୍କ ଶକ୍ତିରେ ଭୂତକୁ ଗୋଟେ ପଥର କରିଦେଲେ। ଅନ୍ୟକୁ ଦୁଃଖ ଦେଇ ତୁ ଖୁସି ପାଉଥିଲୁ ନା, ଏବେ ତୁ ସମସ୍ତଙ୍କର ଖୁସି ଦେଖି ଦୁଃଖରେ ରହିବୁ। ଏମିତି ସାଧୁ ସେ ଭୂତକୁ ଅଭିଶାପ ଦେଇ ସେଠାରୁ ଚାଲିଗଲେ। ଭୂତକୁ ପଥର ହେବା ଗୋଟେ ଗାଁ ଲୋକ ଦେଖିନେଲା। ସେ ଗାଁକୁ ଯାଇ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସବୁ ଘଟଣା ଜଣାଇଲା। ସେବେଠାରୁ ଗାଁର ପ୍ରତ୍ୟେକ ଲୋକ ଖୁସି ମନରେ ନଦୀରୁ ପାଣି ଆଣିବାକୁ ଲାଗିଲେ। ଏସବୁ ଦେଖି ଭୂତ ତାର ଭୁଲ ବୁଝିପାରିଲା। ନଦୀ ପାଖକୁ ପୁଣି ଲୋକମାନଙ୍କର ଯିବା ଆସିବା ଦେଖି ନଦୀ ବହୁତ ଖୁସି ହେଇଗଲା।